जापान में एक ऐसा रेलवे स्टेशन है जहाँ पे ना कोई जा सकता है और ना कोई वहाँ से आ सकता है। अगर आप यहाँ पे ट्रेन से उतर गए तो आप कहीं नहीं जा सकेंगे, आपको अगली ट्रेन आने तक वहीं पे इंतजार करना होगा। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ऐसा रेलवे स्टेशन बनाया ही क्यों गया? तो दरअसल इस स्टेशन का बनाने का एक ही मकसद है, वहाँ के लोगों को याद दिलाना कि जिंदगी में रुकना भी जरूरी है और सब कुछ भूलकर अपने नेचर को देखना बहुत ही जरूरी है।